नमस्कार, रमास्वी की डिलीशियस रेसिपी में आपका स्वागत है। और आज हम बनाएंगे हरे मटर का निमोना, जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है और फटाफट बन जाता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सब्सक्राइब के बगल में बने हुए बेल आइकन को जरूर दबाएं। इससे ये होगा जो भी रेसिपीज मैं बनाऊंगी आप तक तुरंत पहुंच जाएंगी। तो आइए बनाते हैं हरे मटर का निमोना। तो आइए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की आवश्यकता है। ये मैंने हरी मटर लिया हुआ है छील करके, एक बाउल मैंने मटर लिया है, 250 ग्राम मटर है ये। और ये मैंने 4 से 5 बड़ियां लिया है। इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल पर बनाई है, आप उसे वहां जाकर देख सकते हैं, मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। एक आलू मैंने छोटे टुकड़े में काट लिया है और इसे धो करके रख लिया है। 3 से 4 पिंच मैंने हींग लिया है, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच जीरा, 1/4 चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा बाउल मैंने हरी धनिया लिया है और 1 टमाटर, 4 हरी मिर्च, 4 से 5 कलियां लहसुन का और 1 टुकड़ा अदरक का। इसे हम पीसकर पेस्ट बनाएंगे। 4 चम्मच हमने सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। और 1/4 चम्मच हल्दी, अगर आप हल्दी ना डालना चाहें तो ना डालें। तो सबसे पहले इन सारी चीजों को हम पीस लेंगे और एक मिक्सर जार लेंगे, इसके अंदर मटर को डालेंगे और इसे पीस लेंगे। मटर को हमें बहुत बारीक नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा होना चाहिए। मटर को हमने पीस लिया है, इसे एक बाउल में निकालेंगे। मैंने मटर के अंदर बिल्कुल पानी नहीं डाला है, इसका अपना पानी होता है, इसी में अच्छी तरीके से पीस जाता है। इसे मैंने हल्का दरदरा पीसा है, इसे निकाल लेंगे। इसके अंदर इन सारी चीजों को भी हम पीस लेंगे। टमाटर को हम थोड़े छोटे टुकड़े में काट लेंगे और इसके अंदर हरी धनिया डाल देंगे। मिर्च को हम थोड़ा सा बीच से कट कर लेंगे। हरी मिर्च को मैंने डाल दिया है। अब इसके अंदर लहसुन और अदरक के टुकड़ों को भी डाल देंगे। इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसे अच्छी तरीके से पीस जाए। अब इसे हम बारीक पीस लेंगे और ये भी पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है, इसे भी हम निकाल लेंगे। अब हम निमोना बनाना शुरू करेंगे। मैंने गैस पर कढ़ाई रखी है, गैस को मैंने ऑन कर दिया है। इसके अंदर हम तेल डाल देंगे और इसे गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है, इसके अंदर हम बड़ी को डाल देंगे और इसे हल्का सा ब्राउन भून लेंगे तेल के साथ। बड़ी हमारी हल्की सी ब्राउन हो चुकी है, इसे हम निकाल लेंगे। और गैस को मैंने मीडियम रखा हुआ है। इसके अंदर जीरा डालेंगे, इसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे। इसके अंदर हींग डाल देंगे और हल्दी पाउडर भी इसके साथ डालेंगे। इसके अंदर हम जो मैंने पेस्ट बनाकर रखा था लहसुन, मिर्चा, अदरक और हरी धनिया का, इसे डालेंगे और इसे हम 1 से 2 मिनट तक भून लेंगे। मैंने इन मसालों को 2 मिनट तक तेल में भून लिया है। जो लहसुन की कच्ची स्मेल रहती है वो चली जाती है। अगर आप चाहें तो इसके अंदर प्याज भी पीस कर डाल सकते हैं। अब इसके अंदर हम पीसी हुई हरी मटर को डालेंगे और आंच को हम मीडियम कर देंगे और इसे 5 मिनट तक इसी तरीके से हम भूनते रहेंगे, जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता और इसमें अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती, तब तक इसे हम इसी तरीके से भून लेंगे। निमोना को मैंने 5 मिनट तक मीडियम आंच पर भून लिया है। इसमें से अच्छी खुशबू आने लगी है और इसका कलर भी हल्का चेंज हो चुका है। देखिए कढ़ाई में बिल्कुल नहीं चिपक रहा है, हमें इसे तब तक भूनना है जब तक ये कढ़ाई से अलग होने लगे। देखिए निमोना हमारा भून चुका है। अब इसके अंदर हम कटी हुई आलू डाल देंगे। अगर आप आलू को चाहें तो हल्का सा अलग से फ्राई करके डाल सकते हैं, लेकिन अभी इस समय नई आलू आ रही है, ऐसे ही खाने में बहुत अच्छी लगती है, तो इसे इसके साथ हम ऐसे ही भून लेंगे और 2 मिनट तक इसे हम भून लेंगे। और 2 मिनट तक मैंने आलू को भी भून लिया है। अब इसके अंदर हम पानी डालेंगे और बड़ी को डाल देंगे पहले। और इसके अंदर हम पानी डालेंगे और इसे मिलाते जाएंगे। इसके अंदर थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे। 2 बाउल पानी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। इसे
अच्छी तरीके से मिलाएंगे और इसमें नमक डालेंगे। नमक हमें स्वाद अनुसार डालना है, तो इसके अंदर 1 चम्मच नमक डालेंगे और इसे मिला देंगे और इसमें हम उबाल आने देंगे। अभी इसके अंदर हमें ढक्कन नहीं लगाना है, नहीं तो निमोना हमारा उबलकर बाहर गिरने लगेगा। और निमोना हमारे अच्छी तरीके से उबाल आ गया है, इसे हम चला देंगे। आँच को वो मीडियम ही रखेंगे और इसे 5 मिनट तक हम पकने देंगे, तो निमोना हमारा अच्छी तरीके से पक जाएगा और आलू भी पक जाएगी। और आँच धीमा करके इसके ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और बीच बीच में चेक करते रहेंगे। 5 मिनट बाद निमोना को चेक करेंगे। मैंने बीच में एक बार इसे चला दिया था। अभी देखिए निमोना हमारा काफी थिक हो चुका है, आलू भी हमारी पक चुकी है। अब इसके अंदर हम गरम मसाला डाल देंगे, तो मैंने रखा था। बाद में डालने से इसकी खुशबू इसमें बहुत अच्छी आती है। और इसे मिला देंगे और 2 मिनट के लिए इसे हम और पकने देंगे। 2 मिनट बाद ढक्कन को हटाएंगे और निमोना को चेक करेंगे। देखिए निमोना हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसके ऊपर से हम थोड़ी सी हरी धनिया डाल देंगे, इसे मिला देंगे। अब गैस को बंद कर देंगे और निमोना को सर्विंग बाउल में निकालेंगे। और हमारा गर्मा गर्म हरी मटर का निमोना बनकर तैयार हो गया है। इसे हरी धनिया से गार्निश करेंगे। आप इसे रोटी, चावल या पुलाव के साथ खाइए, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो अपने कमेंट हमें जरूर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर एक नई रेसिपी के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।